नमस्कार दोस्तों एंड हेलो गुड पीपल। तो कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आपका आपके अपने चैनल कैप शुभम में। इस वीडियो में हम बनाने जा रहे हैं एक 35 to 37,000 का एक वर्चुअल पीसी बिल्ड जो कि अपने प्राइस को फुल्ली जस्टिफाई करेगा। सो बिना किसी देरी के चलिए हम अपना वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फर्स्ट थिंग फर्स्ट, हम स्टार्ट करेंगे अपने प्रोसेसर के साथ। तो प्रोसेसर में हमने चूज़ किया है Ryzen 5 1600 जो कि एक बहुत ही कैपेबल प्रोसेसर है। ये इसकी अगर हम कॉस्ट के बारे में बात करें तो ये 8990, लेकिन अगर आप इसे अमेज़ॉन से बाई करेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा 8700 का, और ऑफलाइन मार्केट में आपको थोड़ा बहुत कम देखने के लिए भी मिल जाएगा। और इससे ज़्यादा अगर हम बात करते हैं इस प्रोसेसर के बारे में तो ये एक 6 कोर 12 थ्रेड प्रोसेसर है जिसकी बेस क्लॉक है 3.2 गीगाहर्ट्ज़ एंड बूस्ट क्लॉक है 3.6 गीगाहर्ट्ज़। इसकी TDP है 65 वाट की और ये आती है 19 MB कैशे के साथ। इसके बारे में थोड़ा सा और बताऊं तो ये जो प्रोसेसर है स्पेसिफिकली ये प्रोसेसर आराम से 3.8 गीगाहर्ट्ज़ तक आप इसे ओवरक्लॉक कर सकते हैं, और कुछ केस में तो ये प्रोसेसर 4 गीगाहर्ट्ज़ तक भी ओवरक्लॉक हुआ है। अब हम बात करते हैं अगले कंपोनेंट की तरफ में जो कि होने वाला है इसका मदरबोर्ड। तो मदरबोर्ड में हमने चूज़ किया है MSI का B450M Pro Max मदरबोर्ड। एक बहुत ही कैपेबल मदरबोर्ड है जो कि Ryzen 5 1600 प्रोसेसर को आराम से हैंडल कर सकता है। अगर आप इन फ्यूचर Ryzen 5 3500, 3500X यहाँ तक कि अगर आप 3600 के साथ भी जाते हैं तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा इस मदरबोर्ड में। और देख सकते हैं आप ये मैक्स सीरीज़ है ये, तो आप आराम से इस मदरबोर्ड के साथ जा सकते हैं। मदरबोर्ड में मैं आपको इसके साथ एक और अल्टरनेटिव बताना चाहूँगा जो कि है ये Pro VDH MSI B450M Pro VDH Max। और ज़्यादा कैपेबल मदरबोर्ड है क्योंकि इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे एक हीट सिंक है, ठीक है, और इसमें 4 रैम मॉड्यूल्स है, तो इसमें आपको एक्सपेंडेबिलिटी ज़्यादा देखने के लिए मिलती है। अब हम बात करते हैं अपने तीसरे प्रोडक्ट के बारे में जो कि होने वाली है इसकी मेमोरी यानी रैम। तो रैम के लिए हमने चूज़ किया है ADATA XPG Spectrix D41 8GB की एक किट जो कि क्लॉक है 3000 मेगाहर्ट्ज़ पे। इसकी कॉस्ट है 2890। आप देख सकते हैं ये आती है RGB के साथ में, और अगर आप चाहें तो इस मेमोरी को आप 3200 तक आराम से ओवरक्लॉक कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं अपने पीसी के वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट के बारे में जो कि होने वाला है इसके ग्राफिक्स कार्ड। तो ग्राफिक्स कार्ड में हमने चूज़ किया है हमारा प्यारा और पुराना RX 580। जी हाँ, RX 580 एक बहुत ही बेहतरीन कार्ड है, और जिस प्राइस के साथ आता है 10,500 10,499, इस प्राइस को ये पूरी तरीके से जस्टिफाई करता है। इसमें आपको मिलेगी 4GB की GDDR5 मेमोरी। इसमें आपको देखने के लिए मिलेंगे 2304 स्ट्रीम प्रोसेसर्स, 256 बिट की इसकी मेमोरी इंटरफेस है एंड 1380 मेगाहर्ट्ज़ की इसकी बूस्ट क्लॉक है। बहुत ही बेहतरीन ग्राफिक्स कार्ड है, और अगर आप सेकंड हैंड मार्केट में देखें तो ये आपको अराउंड 5 to 7,000 के अंदर में बहुत आराम से मिल जाएगी ये ग्राफिक्स कार्ड। अब बात करें हम अपने अगले कंपोनेंट के बारे में तो जो कि इसकी हार्ड ड्राइव है। अगर आप चाहें तो SSD की तरफ भी जा सकते हैं, लेकिन इन दैट केस आपका प्राइस थोड़ा ज़्यादा बढ़ जाएगा। सो स्टोरेज के लिए हमने चूज़ किया वेस्टर्न डिजिटल ब्लू 1TB 7200 RPM। बहुत ही बेहतरीन और बेसिक काम के लिए मोर देन इनफ रहने वाली है। बाद में आप चाहे तो अपना स्टोरेज अपग्रेड कर सकते हैं। उसके बाद हार्ट ऑफ आवर सिस्टम जो कि ये है इसकी PSU यानी कि पावर सप्लाई यूनिट। तो इसमें हमने चूज़ किया कोर्सेयर की VS550। ये भी एक बहुत ही बेहतरीन पावर सप्लाई यूनिट है और एक बहुत ही रेप्यूटेड कोर्सेयर जैसे ब्रांड की तरफ से आती है। इसमें आपको देखने के लिए मिलेगी 5 years की वारंटी जो कि बहुत ही अच्छी बात है, और ये एक 80+ वाइट सर्टिफाइड PSU है, तो इसमें आपको डरने की कोई भी बात नहीं है। एंड अगर बात करें हम अपने कैबिनेट की तो कैबिनेट में हमने चूज़ किया है एंड eSport की तरफ से आने वाली ICE 200TG या ICE 200TG। बहुत ही अच्छी कैबिनेट है ये। सामने इसमें आपको RGB देखने के लिए मिलता है, पीछे में भी एक फ़ैन है, और साइड में सबसे बेहतरीन कि इस प्राइस पे रहते हुए भी आपको टेम्पर्ड ग्लास देखने के लिए मिलता है। तो ये है हमारा बिल्ड। अगर आप इस बिल्ड में कुछ चेंजेस देखना चाहते हैं तो हमें आप कमेंट सेक्शन में बताएं। तो तब तक के लिए धन्यवाद। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, और अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।